क्या आपको बार बार सर्दी खांसी हो रही है? क्या आपकी सर्दी एंटीबायोटिक्स, एंटी एलर्जिक एंड स्टीरॉइड्स लेने के बाद भी कम नहीं हो रही है या कम होकर दोबारा हो रही है और आपको बार बार दवाई लेना पड़ता है? ऐसे एलर्जिक प्रॉब्लम्स का हमारे पास एक बहुत ही सेफ और परमानेंट ट्रीटमेंट है। हम होम्योपैथिक मेडिसिन से आपके सारे प्रॉब्लम्स जैसे सर्दी, खांसी, साइनस एलर्जी का परमानेंट ट्रीटमेंट करते हैं। आप डॉक्टर रिजवान से पर्सनल या ऑनलाइन कंसल्टेशन ले सकते हैं। डॉक्टर रिजवान्स मल्टी स्पेशलिटी होम्योपैथी क्लिनिक्स फॉर सेफेस्ट, पेनलेस एंड परमानेंट क्योर। Call 988 6900 246 for details.